So since the house help are also practicing self-isolation, me and Izzy have decided to take turns to do the washing up. So I thought I'd do a little refresher tutorial for those of us who may have forgotten a bit. So first I was deciding, should I like lather each bowl, rinse it, and put it in the rack? But then I decided there's a better way to do it. Just fill up the sink, put all the dishes inside, okay? Then turn off the water so you don't waste water also. Then lather all of them and then put them back here and then rinse them off. Got it. नमस्ते अस्सलाम वालेकुम सत श्री अकाल केम छो मेरा नाम है सलमान खान। पहले तो उन सबको थैंक यू कहना चाहूँगा मैं जो कि अभी तक के काम कर रहे हैं, जैसे कि हेल्थ में काम कर रहे हैं और फिर पुलिस वाले हैं और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि हैव डेडिकेटेड देयर टाइम टू कोरोना। तो थैंक यू वेरी वेरी मच। अब अपील ये है, ये जो गवर्नमेंट है ये आपके लिए और हमारे लिए, हम सब के लिए बोल रही है, तो इसको सीरियसली लो, अफवाहें मत फैलाओ। ये हमेशा से एक प्रॉब्लम है कि सबको ऐसा लगता है कि ये हमारे साथ नहीं होगा, ये कोरोना वायरस किसी को भी हो सकता है, बस में, ट्रेन में, मार्केट में, हर जगह। तो काय कोई पंगे ले रहे हो बाहर जाना, ये पब्लिक हॉलीडे नहीं है भाई, ये बड़ा सीरियस मामला है। ये सब बंद करो, मास्क पहनो, प्रोटेक्ट करो अपने आप को, हाथ धो, साफ सुथरे रहो, लोगों से दूर रहो। ये सब करने में क्या दिक्कत है आपको? अगर किसी की जान बच रही है, जानें बच रही हैं, सैकड़ों जानें बच रही हैं आपकी खुद की, तो क्यों नहीं कर रहे हो आप? करो यार, ये जिंदगी का सवाल है, करो ये प्लीज, दरख्वास्त है। Thank you. Hi everybody, since we have a lot of time on our hands, I thought I'd use it a little constructively and calmly. Of course, you got to stay safe and healthy. I thought I'll make some Malabari vegetable stew today, which we all love at home. I have this recipe that I borrowed from my mother, a bit of it from my mom, and a bit from a very dear friend of mine who's a wonderful cook, Monica, called the Cook and Curry. So yes, this is my yummy vegetable, Malabari vegetable stew, which is great for the soul, great for immunity. And I'm going to have it with some steamed white rice. And also I have some bread over here, chickpea, gluten-free, vegan bread, which my friend Ravina made for me, this bread. So yeah, I'm going to probably have it with that or with white rice. So stay safe, stay healthy. Bye. Anda vandre, anda. Anda. Anda, anda, anda. थोड़ा सा पेपर भी डालिएगा, पॉइंट पेपर। I used to cook a lot actually when I was in university and now trying my hand at it again. What's up guys, happy quarantine. I thought I'm gonna try my hand in making some butter garlic prawns. I know not so healthy, but I'm burned out man, I don't know what I'm... is perhaps the best thing that our culture has ever done.
हम अक्सर कहते हैं काश हमारे पास वक्त होता हमारे बच्चों के साथ बैठने का, हमारे माँ बाप के साथ बैठने का, और हमें हमेशा सोचते हैं कि काश ये होता. आई विश आई हैड द टाइम एंड देर वॉज नथिंग एल्स फॉर अस टू डू. काश हमारे पास कुछ नहीं होता करने के लिए. अब हमारे पास ये वक्त है और वजह भी है. तो गाइज प्लीज़ डोंट गो आउट ऑफ योर हाउस टुमारो. जैसे आपने कहा है, जैसे हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कहा है, हमारे देश के लिए, अपने लिए, अपने माँ बाप के लिए, अपने बच्चों के लिए, सबके लिए प्लीज़ घर के अंदर रहिए और जितना हो सके अपने हाथ साबुन से धोइए, हैंड सैनिटाइजर यूज़ कीजिए और दैट्स इट. धन्यवाद. Well, I feel this quarantine time has kind of given all of us a lot of time to do the things that we didn't have the time for. You know what I mean? We always have the time. We just have to make time. And it's kind of got me back to writing poetry, which I used to, but not very often. And after a very long time, I've written something in Hindi and just a few lines, which I thought I'd share with you all. So it goes like, Bhag raha hai tu. जैसे वक्त से आगे निकल जाएगा, भीड़ में गुम होकर भी खुद को तन्हा ही पाएगा, तो थम जा, ठहर जा, मेरी परवाह किए बिना खुशियां खरीदने में लगा है. याद रख, लकीरें तेरे हाथों में है, पर मुझसे भी जुड़ाई धागा है. कुदरत हूं मैं, कर मैं लड़खड़ाई तो ये धागा भी टूट जाएगा. हवा, पानी, मिट्टी के बिना तो कैसे जिंदा रह पाएगा, तो थम जा, ठहर जा. Well, I really hope it made sense to you the way it did to me, because I've been thinking that हम अपनी अपनी लाइफ में इतना बिजी हैं, इतना तेज भाग रहे हैं, एक मीटिंग से दूसरी मीटिंग, एक गोल से दूसरे गोल, एंड वी आर ऑलवेज इन अ हरी एंड वी फॉरगेट टू थिंक अबाउट वॉट वी आर डूइंग टू आवर एनवायरमेंट, वॉट वी आर डूइंग टू आवर मदर नेचर. एंड इट्स इम्पॉर्टेंट. And it's important to think about that. And अभी ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने pause button दबा दिया है. Don't you think so? At least I feel that way. Well, I'm going to try and put my thoughts into words a lot more often and share it with you all. And till then, stay safe, stay at home, be responsible. थम जा, ठहर जा. Good evening. Today I'm going to share something with you which reeks of nostalgia, which I had written on my own couple of years back. आजकल वक्त बहुत है हमारे पास, तो अलमारियाँ खोलने का मौका बहुत मिलता है. तो द टाइटल ऑफ दिस पोएम इज, और थॉट इज, अलमारी की खुशबू. इट गोज लाइक, बहुत दिनों बाद तुम्हारी अलमारी खोली, बहुत दिनों बाद तुम्हारी अलमारी खोली और मिला तुम्हारी खुशबू से. उस खुशबू को मैं जानता हूँ तुमसे भी बेहतर,
क्योंकि रहती थी वो मेरे साथ तुम्हारे जाने के बाद भी. अगली दफा उस खुशबू को मैं एक बक्से में बंद करके ले जाऊंगा अपने साथ. अगली दफा उस खुशबू को एक बक्से में बंद करके ले जाऊंगा अपने साथ और रोज मिलूंगा तुम्हें थोड़ा थोड़ा. रोज मिलूंगा तुम्हें थोड़ा थोड़ा. And look at life now on positively. This time that we have got, let's value it. Let's spend it with our loved ones. And really, I feel this is a gift of God. Vian, come. आज वियान भी दिखाएंगे आपको. हम ओम चांटिंग करेंगे आज. वियान आप करेंगे मेरे साथ, ठीक है? तो वियान और मैं ओम चांटिंग भी करते हैं. तो वियान आज आपको दिखाएंगे कि ओम चांटिंग कैसे करते हैं, ठीक है? तो हम करेंगे 7 बार फॉर ईच वन ऑफ आवर चक्रास, ठीक है? गेट इन टू ज्ञान मुद्रा. टेक अ डीप ब्रेथ इन. थैंक यू सो मच हमारे साथ जुड़ने के लिए. स्टे हैप्पी, स्टे हेल्दी. आत्म नमस्ते फ्रॉम मी. एंड आई वुड से अ बिग थैंक यू टू राज माय हस्बैंड फॉर अरेंजिंग दिस एंटायर थिंग, क्योंकि आज और कोई आके हमारे लिए सब सेटअप नहीं कर पाए. बट आई होप यू गाइस एंजॉय लाइफ. एंड लास्टली आई जस्ट लाइक टू से, व्हाट आर वी सपोज्ड टू से बियान? स्वस्थ रहो, मस्त रहो. बाय.